दोस्तों रिसेंट वीडियो में मैंने 50,000 और 60,000 के दो पीसी बिल्ड किए थे। सो वो वीडियो भी आप ज़रूर चेक कर सकते हैं। और अगर आपको कोई भी पीसी बिल्ड चाहिए आपके प्राइस के अकॉर्डिंग या आपका कोई भी सवाल या सजेशन है तो प्लीज़ आप नीचे कमेंट कीजिए। सो आज के इस वीडियो में 1 लाख का पीसी बिल्ड करेंगे। तो जिन लोगों का भी बजट 1 लाख के अराउंड है तो उनको कौन कौन से पार्ट्स परफेक्ट रहेंगे उनके पीसी के लिए। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आप में से 90% लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। सारे के सारे लोग एक साथ प्लीज सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली कोई भी अपडेट या वीडियो मिस ना हो। सारे के सारे एक बार प्लीज 1-2 सेकंड लगेंगे, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। प्लीज़ सब्सक्राइब करें। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें एंड शेयर भी आप कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। साथ ही दोस्तों विंडो 10 प्रो की जेन्युइन की का गिव अवे चल रहा है। आप में से 100 लोगों को मिलेगी विंडो 10 प्रो की जेन्युइन की बिल्कुल फ्री में। उस वीडियो में भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। साथ ही मेरे चैनल पे काफ़ी पीसी रिलेटेड वीडियो उनको भी आप जरूर चेकआउट करें। तो दोस्तों 1 लाख के बजट के अंदर हम वीडियो एडिटिंग, रेंडरिंग, 3D मॉडलिंग एंड स्ट्रीमिंग, गेमिंग सब कुछ कर सकते हैं बड़े आराम से, क्योंकि ये जो हाई एंड पीसी है उसका स्टार्टिंग पॉइंट है 1 लाख का बजट। यहाँ से हाई एंड पीसी स्टार्ट हो जाते हैं। इसके अंदर आपको प्रोसेसर यूज़ करना है Ryzen 7 3700X, 8 कोर और 16 थ्रेड। एकदम मक्खन जैसी आपको वीडियो एडिटिंग एंड रेंडरिंग करवा देगा, कोई इशू नहीं होगा। एंड अगर आप इससे आगे भी लेना चाहते हैं, जैसे Ryzen 9 लेना चाहते हैं, अगर आपको हेवी एडिटिंग का काम है तो फिर 1 लाख के बजट में आपको जो ग्राफिक कार्ड है उसको थोड़ा सा आपको लो ग्राफिक कार्ड लेना पड़ेगा। आपको 60 सुपर से ही काम चलाना पड़ेगा। वो आप देख सकते हैं, वरना ये भी बहुत ज़्यादा पावरफुल सीपीयू है। 8 कोर 16 थ्रेड्स कम नहीं होते, काफ़ी है। बट जब हम वीडियो एडिटिंग एंड 3D रेंडरिंग करते हैं तो इसके अंदर इतने कोर्स एंड थ्रेड्स भी कम पड़ जाते हैं। वैसे तो काफ़ी होते हैं बट फिर भी ये जब कोई हाई प्रोजेक्ट हम करते हैं पीसी के ऊपर उसके अंदर ये काफ़ी हेल्प करते हैं। इसके लिए आप Ryzen 9 की तरफ भी जा सकते हैं, उससे थोड़ा आपका बजट इंक्रीज होगा डेफिनेटली। उसकी वीडियो भी मैं जल्द लाऊंगा। इसके अंदर आपको ग्राफिक कार्ड यूज़ करना है RTX 2060 सुपर। 2060 भी ले सकते हैं बट सुपर में थोड़े 10 से 15 FPS आपको ज़्यादा मिलेंगे एंड थोड़ा सा बेटर है 2060 से। इसी के साथ आपको इसके अंदर रैम यूज़ करनी है 32 मेगाहर्ट्ज की DDR4 8x8 स्टिक की 16 GB की रैम। आप चाहे तो रैम अपग्रेड भी कर सकते हैं बट मिनिमम आपको 16 GB रखनी ही रखनी है डुअल चैनल में। इसी के साथ आपको SSD यूज़ करनी है NVMe की 240 GB या 500 GB की, कोई भी एक SSD ले सकते हैं। एक सीधे M.2 आती है जो कि फॉर्म फैक्टर M.2 पर बनी होती है बट परफॉर्मेंस उसकी साटा वाली होती है, उसकी स्पीड साटा SSD वाली होती है। तो आप NVMe SSD बाय करें, उससे सिस्टम काफ़ी बेटर होगा। काफ़ी उसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा होती है इस नॉर्मल SSD की तुलना में। वो आपको बाय करनी। इसी के साथ आपको पावर सप्लाई यूज़ करनी है कोरसायर की CX550 जो 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफिकेट के साथ आती है, जो कि काफ़ी अच्छी पावर सप्लाई है। एंड 80+ ब्रॉन्ज है तो कोई इश्यू नहीं होगा, वायरिंग क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी होगी। वैसे VS450 पे भी आप काम चला सकते हैं बट 80+ ब्रॉन्ज थोड़ा फ्यूचर प्रूफ है, आप समझ सकते हैं। वैसे तो 80+ गोल्ड प्लेटिनम वो भी आती है। मैंने एक मॉनिटर बाइंग गाइड वीडियो बना रखी है, उसके अंदर ये चीज़ें एक्सप्लेन की है। तो वो आप वीडियो एक बार देखेंगे तो आपको थोड़ा आइडिया उसका लग जाएगा। एक ज़रूरी चीज़ मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि आपको अगर ये बिल्ड कर रहे हैं तो आपको मॉनिटर है वो 144 हर्ट्ज का बाय करना पड़ेगा प्लीज़। क्योंकि इतने ज़्यादा आप पैसे खर्च करें, इतना अच्छा ग्राफिक कार्ड ले रहे हैं, जब आप उस पर गेमिंग ही नहीं कर पा रहे, उतने FPS ही नहीं ले पा रहे तो उस चीज़ का क्या फ़ायदा फिर। आप इस बात का ध्यान रखें। और अगर इसके अंदर 60 हर्ट्ज मॉनिटर वही लोग ले सकते हैं जिनको गेमिंग नहीं करनी है, जिनको सिर्फ और सिर्फ एडिटिंग करनी है। और एडिटिंग के लिए एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, आपको IPS पैनल चूज करना है। बिकॉज जो IPS पैनल होता है वो कलरिंग के मामले में सबसे बेस्ट होता है। उससे थोड़ा डाउन हो जाता है VA पैनल और उससे थोड़ा सा डाउन आ जाता है TN पैनल। TN सबसे घटिया पैनल है बट गेमिंग के लिए TN पैनल बहुत ही शानदार है, क्योंकि ये काफ़ी शार्प होता है और एक्यूरेसी वगैरह जब आप किसी पे गन पॉइंट करते हैं या
तो उसके अंदर काफ़ी हेल्प करता है टीएन पैनल, बट टीएन पैनल वाइड एंगल्स व्यूज़ के लिए बिल्कुल भी बेटर नहीं है एंड वीडियो एडिटिंग के लिए तो बिल्कुल भी बेटर नहीं है। सो आईपीएस आप ज़रूर यूज़ करें अगर आप 3D मॉडलिंग वगैरह यूज़ करते हैं अपने पीसी में। दोस्तों यहाँ तक वीडियो में आ ही गए हो तो प्लीज़ लाइक कर दे एंड सब्सक्राइब भी कर दीजिए अगर नहीं किया है तो। बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपसे। और साथ ही साथ मेरी पीसी वेबसाइट लॉन्च होने वाली है बहुत जल्द, जहाँ से आप पीसी पार्ट बाय कर सकते हैं एंड अपना पीसी बुक कर सकते हैं ऑनलाइन, जो कि आपके घर पे डिलीवर हो जाएगा बिल्कुल इंश्योरेंस एंड सेफ्टी के साथ। साथ ही साथ आपको जब आप अपना पीसी बुक करेंगे तो आपको उसकी डिटेल्स वगैरह हम 1 या 2 घंटे में सेंड कर देंगे, क्योंकि इतना टाइम तो लगता ही है ऑर्डर लेने के बाद उन पार्ट्स को एडजस्ट करने में। सो उतना टाइम लगेगा, 1 से 2 घंटे के अंदर आपको सारे के सारे पार्ट्स की वीडियो वगैरह एंड सब कुछ, आपको पैकेजिंग वगैरह सब कुछ शो कर देंगे। एंड जब भी आपको वहाँ से हम सेंड करेंगे तो आपको एक ट्रैकिंग स्लिप भी देंगे जिसके थ्रू आप अपना पार्सल ट्रैक कर सकते हैं। प्राइवेट कोरियर कंपनी से सेंड करते हैं तो आप इंडिया में कहीं भी हो आपको 3 से या 4 से ज़्यादा दिन पीसी आने में नहीं लगेंगे, ये गारंटी है हमारी। सो क्योंकि प्राइवेट कोरियर इसलिए चूज़ किया है क्योंकि लोग इंतज़ार नहीं कर सकते एक तो, और एक इनकी सर्विस काफ़ी अच्छी है, ये प्रोडक्ट को डैमेज नहीं होने देते बिल्कुल भी। मैंने जब शुरुआत में मेरा खुद का पीसी बनवाया था तो वो फेडेक्स से आया था, और फेडेक्स से इतनी अच्छी सर्विस, मतलब क्या बताऊँ। पीसी एकदम सेफ था, कोई दिक्कत नहीं थी वहाँ पे, एक कोई खरोंच या कुछ भी नहीं था। सो वहाँ पे प्राइवेट कोरियर सेफ रहता है, उनको अपनी इमेज का भी ध्यान रखना पड़ता है। तो दोस्तों अगर आप अपने लिए एक नया पीसी बिल्ड करना चाहते हैं या बाय करना चाहते हैं तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट करें और हम आपको सजेस्ट करेंगे कि आपको कौन कौन से पार्ट चूज करने हैं। साथ ही जल्द ही वेबसाइट लॉन्च होने वाली है, तब तक आप इंतज़ार भी कर सकते हैं पीसी, वरना आप कहीं से भी ले सकते हैं वैसे तो, बट स्टिल प्लीज़ थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए, मेरी वेबसाइट आ जाएगी, सो उसी से ऑर्डर कीजिए प्लीज़। एंड आप इस नंबर पे कांटेक्ट करके आपके लिए कौन सा पीसी बेस्ट होगा वो हम आपको सजेस्ट करेंगे। सो इस पे आप एक बार कांटेक्ट जरूर करिएगा। सो आगे इस वीडियो में बात करते हैं, आपको इसके अंदर हार्ड ड्राइव आपकी नीड के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके लिए 1 TB इनफ है तो आप 1 TB लगा लीजिए, अगर आपको ज़्यादा की रिक्वायर है तो वो आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग इसके अंदर हार्ड ड्राइव लगा सकते हैं। अगर वैसे मैं हार्ड ड्राइव सजेस्ट नहीं करूँगा, जितना ज़्यादा हो सके आप SSD स्टोरेज इंक्रीज़ करें 500 GB 1 TB तक भी। बजट उससे डेफिनेटली इंक्रीज़ होगा बट वो फ्यूचर प्रूफ रहेगा, बाद में आपको कोई टेक्निकल इशू नहीं आएगा, स्पीड में आपको कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा। कैबिनेट आप 3 से 4 हज़ार रुपये का कोई भी ले सकते हैं। जो बेस्ट कैबिनेट मैं सजेस्ट करूँगा वो ये है। इस कैबिनेट का रिव्यू वीडियो बहुत ही जल्द आने वाला है। ये है आर्ट स्पोर्ट का आइस 511 MT। ये 4 हज़ार रुपये का पड़ा था मेरे को एंड इसके अंदर 4 RGB फैन प्री अप्लाइड है। सो 2 से 3 हज़ार रुपये के तो सीधे अगर आप फैन लोगे मार्केट से तो वही आते हैं, तो ऑटोमेटिक कंट्रोल वाले। एंड फ्रंट में एक कटआउट दिया हुआ है जो कि रिंग लाइट्स को हल्का सा कट कर देता है, और सामने इसके मेश डिजाइन दिया गया है, इससे एयर फ्लो में कोई इश्यू नहीं आएगा। बट आप चाहें तो इसके अंदर एक लिक्विड कूलर भी यूज कर सकते हैं। साथ ही इसके अंदर आपको मदरबोर्ड यूज करना है, वो टोमोहॉक मैक्स यूज करना है। B550 मदरबोर्ड आ चुके हैं, सो B450 मदरबोर्ड मत बाय करना प्लीज, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी इम्प्रूवमेंट्स हैं एंड काफ़ी नए फीचर्स है एंड फ्यूचर प्रूफ भी है। B450 Pro VDS Max भी यूज़ कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है उसके अंदर। बट अगर आप ओवरक्लॉकिंग करते हैं रैम्स को एंड CPUs वगैरह को तो उसके अंदर मदरबोर्ड डेफिनेटली हेल्प करता है, उसकी हीट सिंक हेल्प करती है, क्योंकि हीट सिंक जो गर्मी है, जो हीट है उसको मैनेज करती है। सो उसके लिए अच्छा मदरबोर्ड बाय करना जरूरी है। बट स्टोक कूलर यूज करेंगे तो उसके अंदर आपको B550 Pro VDS Max भी ले सकते हैं। सो कीबोर्ड आप कोई सा भी ले लीजिए, बट आपको माउस मिनिमम एक सेंसर वाला माउस जरूर बाय करना है, जो कि आप लॉजिटेक का बाई कर सकते हैं G402। आपको सेंसर वाला माउस जरूर यूज करना है, क्योंकि अगर आपने RGB के चक्कर में कोई माउस ले लिया
सस्ता 500-1000 रुपए का, तो बाद में आप डेफिनेटली पछताने वाले हैं। 1000 से 500 रुपए के RGB माउस वाले से बेटर है कि आप एक 100 से 200 रुपए का कोई भी एक माउस ले लें जो ज़्यादा बेटर होगा। आप मेरे को तो ये सारे माउस मैंने टेस्ट कर रखे हैं, सेंसर वाला और गेमिंग वाला भी, विदाउट सेंसर वाला भी, तो मेरे को पता है। सो आप ये गलती मत करना। मैं तो ये सब चीज़ें झेल चुका हूँ, बट आप ये गलती मत करना। अपने पीसी के साथ एक अच्छा सेंसर वाला माउस यूज़ करना, जिससे बेटर सेंसिटिविटी मिले एंड आप काफ़ी बेटर तरीके से वर्क कर सके। माउस बहुत मैटर करता है, मैंने इस चीज़ को समझा है जब से मैंने ये पीसी बिल्ड किया है। सो प्लीज़ आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। इसी के साथ आप 144 हर्ट्ज़ का मॉनिटर कोई भी ले सकते हैं, मैं पहले ही बता चुका हूँ। 60 हर्ट्ज़ तभी लेना जब आपको वीडियो एडिटिंग एंड रेंडरिंग वगैरह का काम हो। गेमिंग आपको नहीं करनी हो, थोड़ी बहुत गेमिंग करनी हो, तो आपको 60 हर्ट्ज़ को 75 हर्ट्ज़ पे मॉनिटर को ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं हल्का फुल्का। सो ओवरक्लॉकिंग सीरीज़ भी जल्द आने वाली है, जिसमें सारे के सारे पार्ट्स को मैं स्टॉक कूलर पे, जो कि AMD के साथ आता है, एंड जो लिक्विड कूलर है उस दोनों के साथ मैं आपको ओवरक्लॉकिंग करना सिखाऊंगा। एक ऑटो ओवरक्लॉकिंग होती है जिसमें अपने आप ही ओवरक्लॉक कर देता है, एक मैनुअल होती है जो हमको खुद ही करना पड़ता है। सो उसके अंदर भी पावर मैनेजमेंट का काफ़ी ध्यान रखना पड़ता है, कितनी वोल्टेज देनी है। सो उसकी वीडियो भी जल्द आने वाली है। सो यही थी दोस्तों आज की वीडियो। इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।